कैसे हो यार? आ गए अब न्यू वीडियो लेकर के। मैं आज हम कर रहे हैं ओनिक्स स्टूडियो 6 कैसे है वो आपको ये रहा प्रूफ, वाटर प्रूफ है ये 6 ओनिक्स स्टूडियो 6 साउंड कार्टन का। आज हम करने वाले हैं साउंड टेस्ट, जो कि मैं कर चुका हूँ। अगर आपने देखा नहीं हुआ तो देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा अगर आलस ना आया होगा। तो अभी हम मजाक से दूर, आज हम टेस्ट करने लगे हैं बॉलीवुड सॉन्ग्स से। किसी बंदे ने कमेंट किया था बड़े मज़े में कि भाई साहब मतलब आप जसमाना के गाने बजा के दिखाओ, कॉपीराइट की टेंशन मतलब। वाह, मतलब मैं टेंशन ही ना लूँ कॉपीराइट की है। और वो टी सीरीज़ या जो भी कंपनियाँ सारे गीत MP3 वाले मेरे पे इतनी गंदी स्ट्राइक मारेंगे ना तो पता चल जाएगा। पर खैर सब्सक्राइबर ने मांगा तो फिर मना तो कर नहीं सकते फिर चैनल को अनसब्सक्राइब ना कर दो। तो चलिए शुरू करते हैं इसको पेयर करके। सबसे पहले हम इसको टर्न ऑन कर लेते हैं। खैर स्पीकर हमारे यहाँ पे आ चुका है, इसको हम जल्दी से टर्न ऑन कर लेते हैं। ये लीजिए, यार आईपैड से पड़ा मेरे पास, तो इससे मैं कनेक्ट कर चुका हूँ। हम जल्दी से गाने लगाते हैं और मज़े लेते हैं थोड़ी आवाज़ के। खैर पहले थोड़ा नॉर्मल गाना लगा लेते हैं। वॉल्यूम आप देख लीजिए कितनी रखूँगा मैं, हाफ से थोड़ी कम। हाँ तेनू लेके जान नूं मैं पिंड फिरदा, छड्ड देने सारे काम कार सोणीए। जिदे च कमाउणा तेनू दिन रात नी, महंगी जी मैं ले लेनी आ कार सोणीए। तेनू लेके जान नूं मैं पिंड फिरदा, छड्ड देने सारे काम कार सोणीए। जिदे च कमाउणा तेनू दिन रात नी, महंगी जी मैं ले लेनी आ कार सोणीए। ओ से यस और नो कि मेरे नाल पिंड चलेगी। ओ से यस और नो मेरी महंगी कार विच बहेगी। तो भाई लोग स्ट्राइक का डर तो सबको होता है। खैर मैंने अभी ये पहला गाना प्ले किया है, आज बहुत सारे गाने प्ले करेंगे। खैर पंजाबी गाने बजा ही रहे हैं तो सारे गाने बजाएंगे आज पंजाबी ही। खैर ये पहला गाना, दूसरा गाना एक और बजा देता जसमाना का ही। नेट की प्रॉब्लम है, कृपया हमें माफ कर दे सस्ता नेट। खैर मैंने कनेक्ट भी नहीं किया वाईफाई से इसको। बहुता बनिया ना कर हीरो वे, मेरे मुड़े तेरा सब जीरो वे। बहुता बनिया ना कर हीरो वे, मेरे मुड़े तेरा सब जीरो वे। वो जेड़ी गड्डी तू दिखाना है मेरे। खैर भाई लोग यहाँ मेरा नेट और गिम्बल दोनों धोखा दे गया था। खैर अब मैं सब कुछ सेट कर चुका हूँ और अब करते हैं इसको कंटिन्यू। वो सबे साची तो मंगाया मैं लहंगा मर जाने, तेरी रोलेक्स तो महंगा मर जाने। रोलेक्स तो महंगा मर जाने। वो सबे साची तो मंगाया मैं लहंगा मर जाने, तेरी रोलेक्स तो महंगा मर जाने। वो पीछे पीछे तेरे जेहे आशिकां दी है लगी कतार है, तेरे जेहे आशिकां दी है लगी कतार है। वो मेरी ओने दी हील मुंडिया जिन्हें दी तेरी कार है। वो मेरी उन्हें दी हील मुंडिया जिन्हें दी तेरी कार है। होवे तू देसी जिहा मुंडा मैं शकीरा दियां वर्गी, लेके देनी हुणे महंगे मेकअप मैं कर दी। देनी हुणे महंगे मेकअप मैं कर दी। भाई साहब इतना लंबा गाना बजाती है, ये गिम्बल घटिया है, इसको फेंको पहले तो घटिया गिम्बल को। खैर मैं हाथ से बनाऊंगा।
खैर गिम्बल घटिया नहीं है, हमें बैटरी नहीं थी उसमें। तो अब हम जसमाने का गाना बहुत बजा चुके। अच्छा एक और सुनना है तो भाई निकी और पूछ पूछ बजा देते कोई भी गाना अच्छा सा। रोड ने खाली सारे मून रूफ चों गिनदा तारे, गड्डी विच मैं ते होवे नाल तू मंग मेरी मुटियारे। अक गया थक गया अक गया थक गया सुन सुन तेरे लारे। रोड ने खाली सारे मून रूफ चों गिनदा तारे, हो गड्डी विच मैं ते होवे नाल तू मंग मेरी मुटियारे। नया गाना सिद्धू पाजी का। तो पहला लोड वेपन रखे ताइयों कट दिया बैरी दिन डर डर के। नारा दे ड्रीमां विच आउण जान पूरा डिप्रेशन च गए कई साडे करके। गल्लां 100% सच ने जो भी साडे बारे सुनिया। तेरे 21 सालां दे जट नूं बाई बाई कहदी दुनिया। 21 सालां दे जट नूं बाई बाई कहदी दुनिया। मैं असले ते गाउं लाते नी हो तेरे बंबे बंबे वाले मिठिए नी। मैं मूसे पिंड आउं लाते नी ओ अणखिया गीत यत दे सिरा तो ना लाउदे चुनिया। तेरे 21 सालां दे यत नूं बाई बाई कहदी दुनिया। तेरे 21 सालां दे यत नूं बाई बाई कहदी दुनिया। तो भाई लोग कैसा लगा टेस्ट कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अरे अभी भी पूरा नहीं हुआ टेस्ट। चलो ठीक है आपको एक और गाना सुनाते हैं, इस बार दिलजीत पाजी का। बंदे सारे गल तै नहीं हुड्डदे। बंदे सारे गल तै नहीं हुड्डदे। कम भावें रहोगे उदां दिल दे तां गुड्ड ने। बंदे सारे गल तै नहीं हुड्डदे। Welcome to my hood। बंदे सारे गल तै नहीं हुड्डदे। बंदे सारे गल तै नहीं हुड्डदे। कम भावें रहोगे उदां दिल दे तां गुड्ड ने। बंदे सारे गल तै नहीं हुड्डदे। ओ यार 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 बड़े ही जरूरी है, इन्हां बिना लाइफ साली लगदी अधूरी है। खारे आला कहंदे आ बराड़ जेड़े जट दा प्राउड सारे गलबात पूरी है। छे बुट्टे जट सारे तगड़े शरीरां दे नवज़ां पछाणदे आ शहर दियां लीरां दे। हक सच पिछे पे आ जिन्ने भी ने कैसे उदा सिंपल जी लाइफ ना कोई शौक ने अमीरां दे। काने ला के सुनी साडी डार्क साइड नूं अज इस साइड कल खौरे केड़ी साइड नूं। गैंगस्टर बंदे दे टकाने साडे पक्के ना ताही बंद रखे आ प्यार वाली साइड। गाइस इससे ज़्यादा कॉपीराइट खतरा कोई और यूट्यूबर नहीं ले सकता। आपके भाई ने लिया, इसी बात पे ठोको एक लाइक और एक सब्सक्राइब। को लाल को ग्रे कर दीजिए, स्पीकर के जैसा ग्रे जैसे ये कलर है। ओके सो ग्रे कर दीजिए। मैं अभी तक याद रख रहा हूँ ग्रे रखना यार, कर दो यार। 200 सब्सक्राइबर होने वाला है बस। तो 200 सब्सक्राइबर तो होने वाला है, अब बन के पता नहीं कब तक होगा। गिम्बल क्यों टू करी जा रहे हो, एक सेकेंड। चलो इसको कर दिया मैंने। ओके सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। देखने के लिए धन्यवाद। कल न्यू वीडियो आ रही है मर्सिडीज बेंज की ऊपर। खैर वो किसी भी गाड़ी पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं वो ट्रिक, जो कि गाड़ी को एकदम नया, मतलब क्या ही बताऊँ मैं, उससे ज़्यादा अच्छा कोई तरीका है नहीं गाड़ी को नया करने का। मैं बता रहा हूँ इतना ज़्यादा क्लीन हो जाएगा ना गाड़ी आपकी,
कि मतलब मैं 3-4 गाड़ियों पे टेस्ट करके दिखा दूंगा उसी एक चीज़ को। चलो खैर आज के लिए इतना ही। थैंक यू, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू सो मच गाइज़।